हाय दोस्तों, कैसे हो। देखो धुआं जो है बाट लगा दी इसे बिल्कुल। देखो दिख रहा होगा। चूल्हा फूकते फूकते थक गए तो लेट गए हैं। और बताइए क्या हाल है। इतना भाई परेशान हो गए हैं, कुछ कहने की नहीं। खाना वाना तो बन गया होगा, नाश्ता पानी भी हो गया होगा। देखो जा बुखार आएगा रहे जा। देखा और सब ठीक हुई है। ये आज सोचे हलवा बनाए खाए ले, नहीं तो हलवा दुकान पर तो बहुत ही महंगा मिलती करे है। तो हम सोचे कि गाजर ले आवा 1 किलो, ऐसे ही बनाए खाए ले सारे का। तो गाजर को हलवा बनावे जा रहे हैं थोड़ी देर हम। तो पहले चूल्हो तो बरे, चूल्हो मार धुआं धुआं तो मेरी आँखी मारे, मेरी छोटी कटारी से और ऐसा है जहाँ जहाँ बैठे हो सब लोग आए जाओ और सब लोग हलवा के रो मजा थोड़ो थोड़ो ले लो है। थोड़े थोड़े मतलब इतो के इतो हम इतो तुम इतो। तब सही है। देखो अब बरने लगी आग। जब हम थक गए तब जा बरे लगी आग। कमाल है था आग कोई बनाई है कि कत्ते खन बरे लगे। अब आग बरे लगी। इतना फूके कि आवाज़ मेरी एक तो जुकाम खांसी है। इस समय मौसम बहुत ख़राब हो रहा है, जिसको देखो जुकाम खांसी बुखार ये सब खूब हो रहा है। बहुत परेशान हैं बहुत लोग दवाई खांसी के लिए। मैं एक नुस्खा बताऊं, ज़्यादा खांसी आती हो बड़ी काली मिर्च और थोड़ी सी वो बड़ी इलायची के दाने, काली मिर्च चाय में पियो डाल के। दूध कम डालना क्योंकि चिकनी होती है तो ये खांसी ज़्यादा आती है। और जो बड़ी इलायची का है वो सेहत में सुबह शाम लो, पीस लो। पहले तावे पे गरम कर लो, उसके दाने चटक जाएं, फिर पीस के और शहद में मिला के चाट लो। लेकिन पानी मत पीना, खांसी नहीं आएगी, ये गारंटी है मेरी। और पिपली मंगा लो। पिपली जो होती है वो बहुत अच्छी होती है, वो भी अच्छी होती है क्योंकि उसको भी खाने से खांसी सी नहीं आती है। और ज़्यादा खांसी आए तो जायफल को देसी घी में भूंज लो। देसी घी में भूंजने से ये फ़ायदा रहता है, उसका चूरन बना के थोड़ा थोड़ा खाया जाता है। या चूरन मत बनाओ, ऐसे ही थोड़ा थोड़ा जब उसे तोड़ोगे घी में चटक जाएगा देसी घी में, फिर उसे तोड़ कर खा लिया करो। उसमें भी फ़ायदा बहुत मिलता है। लेकिन जिसको फ़ायदा हो, इतनी चीज़ें बताई हैं ज़रूर कमेंट में बताइएगा। और प्लीज़ फॉलो कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन बटन दबाइए। और आप लोगों को अच्छा लगे तो आगे को बढ़ाइए, क्योंकि जब भी आगे बढ़ना होता है ना तो आप लोगों का दोस्तों का ही साथ चाहिए होता है। बिना दोस्तों के कोई आगे नहीं बढ़ सकता। और सब लोग ठीक रहिए। कपड़े उपड़े सर्दियों में स्वेटर वेटर खूब इनर उनर डांट के रहिए, जोता मुंजा खूब बिंदास हीरो बन के हीरोइन बन के रहिए। और अच्छा लगता है आप लोगों से बात करके हमको, और आप लोगों को भी मुझसे बात करके अच्छा लगता होगा। और बाय। हलवा बना ले जाके, नहीं तो फिर मेरी आ गई सामत। हलवा का भी डालेंगे वीडियो।